hope that you will be fine and happy. Today we will read this chapter 6, sound of vowel O. Okay, let's just start now this chapter. चलिए किड्स यहाँ पर हम पढ़ते हैं स्पीक अलाउड, जिसे चलिए करते हैं HOT हॉट, POT पॉट, COT कॉट, नेक्स्ट है BOX बॉक्स, आगे है OX ऑक्स, नेक्स्ट है FOX फॉक्स। ठीक है, चलिए फनिक ड्रिल्स है, जैसे ओबी वाले हैं, जैसे BOB बॉब, JOB जॉब, ROB रोब, HOB होप, MOB मॉब एंड SOB सो। ठीक है, चलिए आ गया OG से DOG डॉग, FOG फोग, JOG जोक, नेक्स्ट है COG कॉफ, HOG हो एंड नेक्स्ट है LOG लो। ठीक है, आगे है OD से है POD पॉड, COD कॉड, GOD गॉड, ROD रोड, नेक्स्ट है MOD मॉड एंड नेक्स्ट है NOD नॉड। आगे OP से COP कॉप, HOP होप, MOP मॉप, फिर है POP पॉप, ROP रोप एंड नेक्स्ट है TOP टॉप। चलिए OT से बना HOT हॉट, GOT गॉट, LOT लॉट, POT पॉट, COT कॉट एंड DOT डॉट। ठीक है, चलिए आगे है फनी गेम्स में A fox is on the box, जो फॉक्स है वो बॉक्स के ऊपर है। ठीक है, चलिए आगे है A frog is in the pond, जो फ्रॉग है मेंढक है वो पॉन्ड में है। नेक्स्ट है A pot is on the cot, जो ये पॉट है मटका है घड़ा है वो कॉट पर है। ठीक है, चलिए आगे है A boy is playing with a toy, जो एक लड़का है वो एक टॉय के साथ खेल रहा है। ओके, चलिए A dog is on a log, जो डॉग है वो इस लॉग का ऊपर है अर्थात। ठीक है, ओके, नाउ किड्स this chapter will be completed. I hope that you understood that. Thank you. Have a nice day.